Hello and welcome kids once again to your science classes of grade 4. And in this part of the video kids, I am going to start a fresh new chapter of your science course book. That is the chapter number 8 and the name of this chapter is Reproduction in Animals. R-E say re, P-R-O pro, D-U-C-T-I-O-N, duction, reproduction in animals. And this chapter is present in page number 66 of my science book. So, let's learn about, that means in this chapter, we are going to learn about few new subtopics. And those subtopics are about egg-laying animals, means those kind of animals which are reproducing, which are producing their babies by means of eggs. They are laying eggs, matlab ande dene wale janwar. Egg-laying animals. And second, animals that give birth to babies. ऐसे एनिमल्स जो डायरेक्टली अपने बेबीज को प्रोड्यूस करते हैं उन्हें जन्म देते हैं. बर्थ मीन्स जन्म देना, गिव बर्थ. सो लेट्स स्टार्ट द चैप्टर. ऑल लिविंग थिंग्स हैव द एबिलिटी, एबिलिटी, एबिलिटी टू प्रोड्यूस, PRO प्र डी यू सी, प्रोड्यूस मोर ऑफ देयर ओन काइंड्स. मीन्स ऑफ दिस लाइन इज कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके पास वो एबिलिटी होती है, वो क्षमता होती है कि वो अपने जैसे और प्रोड्यूस कर सके. ओन काइंड्स मीन्स इफ देयर इज अ ह्यूमन बींग तो इट विल गिव बर्थ टू इट्स ओन काइंड, इट विल गिव बर्थ टू द ह्यूमन बींग किड्स. ओके, द फीमेल, द वुमेन विल गिव बर्थ टू द ह्यूमन चाइल्ड. ओके, सिमिलरली इफ देयर इज अ काउ देन द काउ विल गिव बर्थ टू द its own young one, its own kind, a little calf that will look similar to the cow. Similarly, if there is monkey, then it will give birth to its own babies. The baby will resemble, it will look like monkey. So that is the meaning of their own kinds. मतलब अपने जैसे ही बच्चे living organisms produce करते हैं. ऐसा तो नहीं होगा दैट इफ देयर इज अ मॉन्की देन इट विल गिव बर्थ टू अ काउ लुकिंग बेबी, और इफ देयर आर ह्यूमन बींग्स देन इट विल गिव बर्थ टू अ कैट लाइक कैट लुकिंग बेबीज. नो, इट्स नॉट गोइंग टू हैपन, इट्स नॉट लाइक दैट. रिप्रोडक्शन मीन्स टू प्रोड्यूस वन ऑफ इट्स ओन काइंड, अपने जैसे बेबीज को प्रोड्यूस करना ही रिप्रोडक्शन है. नाउ द प्रोसेस बाय विच लिविंग थिंग्स produce young ones of their own kinds is called reproduction. Now this is very important. Now what is the meaning of reproduction? So reproduction वो process है, वो प्रक्रिया है. Process को हिंदी में कहते हैं प्रक्रिया. वो process है जिससे कि by which living things, जो living organisms हैं वो produce करते हैं, पैदा करते हैं young ones. Young ones means बच्चे, babies. Young ones of their own kinds, अपने जैसे दिखने वाले young ones, और इसी process को हम science में we call it reproduction. Reproduction is important for the continuity, C-O-N-T-I, conti, N-U-I-T-Y, nuity, continuity of life on the earth. Now why reproduction is important? So yes, it is very important, ताकि जो जीवन की निरंतरता है, continuity है, जो जीवन हमारी इस प्लैनेट अर्थ पे लाइफ साइकिल लाइफ चल रही है वो चलती रहे, ये निरंतर जिंदगी लाइफ जो है वो बनी रहे हमारे प्लैनेट अर्थ पे. इफ सपोज कि रिप्रोडक्शन प्रोसेस नहीं होता देन देयर विल बी नो न्यू इंडिविजुअल, नो न्यू पर्संस, नथिंग विल बी देयर. और जो लोग ओल्ड हो जाते हैं, वी ऑल नो कि जो लिविंग थिंग्स ओल्ड हो जाते हैं दे कैन डाई, उन्हें एक दिन मर जाना है. And plants are also living things and plants also reproduce. That is the process of germination in which we sow the seeds in the soil and then after few days on giving water to that seed and on getting nutrients and minerals from the soil and air and warmth, the seed germinate into a new tiny plant after few days. So that is the reproduction process of the plants, that is the germination. So all living things reproduce, all living things have the ability, they have the capacity to produce their young ones, to produce their own kind, and it is of great importance to maintain the continuity
ऑफ लाइफ ऑन दिस प्लैनेट अर्थ। जीवन की निरंतरता को बनाए रखने के लिए रिप्रोडक्शन बहुत ही जरूरी है, इम्पॉर्टेंट है, सिग्निफिकेंट है। नाउ देयर इज अ पिक्टोरियल एक्टिविटी गिवन इन एक्टिविटी टाइम, सो लेट्स रीड इट। मैच द एनिमल्स विथ देयर यंग वंस बाय ड्रॉइंग लाइंस। नाउ देयर आर सम एनिमल्स पिक्चर एंड नेम आर गिवन एंड इन द सेकेंड कॉलम इन द सेकेंड रो द पिक्चर्स ऑफ देयर यंग वंस मीन्स देयर बेबीज आर गिवन। Now you have to match it, match the animals with their correct babies. Now let's see what is the first animal picture. It is of lion. Now kitten, no, cub. Yes, this cub is resembling this lion. Iski jo face hai aur body structure is lion se resemble kar rahi hai. So it will be matched with this. So cub is the young one or baby of the lion. Second is the cow. Now out of these three pictures, calf. C-A-L-F, calf. Calf is resembling the cow. Okay, so calf will be the young one of the cow. Next is the hen. Now chick. Chick is resembling the young one of hen. So chick will be matched with, hen will be matched with chick. Last is the cat. And cat young ones are known as kitten. K-I-T-T-E-N, kitten. So it will be matched with cat. Okay, so young one of cat is known by the name kitten. So this activity is done. Now, animals reproduce by two different ways. Ab jitne bhi animals hain, they reproduce on this planet Earth by two different ways. Do different tarikon se wo reproduce karte hain, apne young ones produce karte hain. Some animals reproduce by laying eggs. Kuch animals jo hain, wo reproduce karte hain एग के थ्रू। वो पहले अंडे देते हैं और उस अंडे में से उनके यंग वंस उनके बेबीज बाहर आते हैं। एंड सम एनिमल्स रिप्रोड्यूस बाय गिविंग बर्थ टू देयर यंग वंस। फॉर एग्जांपल ह्यूमन बींग्स, ह्यूमन बींग्स डायरेक्टली अपने बच्चों को जन्म देते हैं टू देयर यंग वंस। ओके, दे डायरेक्टली गिव बर्थ टू देयर यंग वंस। सो दीज आर द टू मेथड्स बाय विच एनिमल्स दे गिव बर्थ टू देयर यंग वंस। Some animals are egg-laying animals, those who are reproducing by eggs, by laying eggs, okay? For example, birds, crocodile, frog, snakes, etc. And some animals, they directly give birth to their young ones. For example, human beings, cat, cow, horse, etc. Now turn the page and let's see what is the next subtopic. So the next subtopic is egg-laying animals. And it is present in page number 67 of my science book. So, animals like birds, frogs, ants, butterflies, snakes, lizards, crocodiles, crocodiles, mosquitoes, mosquitoes, okay? Turtles, T-U-R-T-L-E-S, turtles. Turtles means tortoises. These are the small tortoises. They are known as turtles. And houseflies. Houseflies means makhiyan. Okay. Reproduce by laying eggs. Now these many animals, these are all the names of different types of animals. Those who are reproducing by laying eggs. Means we can also say that these animals are egg-laying animals because their young ones come out from the eggs. First, these animals lay their eggs. Ande dene ko English mein kehte hain laying eggs. L-A-Y-I-N-G, laying eggs. Okay? So, you have to learn these names, these examples of the animals like birds, frogs, ants, butterflies, snakes, lizards, crocodiles, mosquitoes, turtles and houseflies. They reproduce by laying eggs. The baby develops, D-E-V-E-L-O-P-S, the baby develops inside the egg. तो इनके जो babies होते हैं इन animals के, ये egg के अंदर ही develop करते हैं, बढ़ते हैं. वो egg के अंदर रहते हैं पहले. और after some time, when the baby develops completely, it becomes matured enough to come out from the egg, then the egg hatches. उसके बाद जो एग होती है इनकी वो ब्रेक हो जाती है, उसे हम कहते हैं हैचिंग ऑफ द एग, H-A-T-C-H-I-N-G, हैचिंग ऑफ द एग।
That means breaking of the egg and coming out of the young ones. Once the young ones are developed, grown fully inside that egg. Okay. The baby develops inside the egg. It needs warm conditions, CONDITIONS, conditions for development. अब it मतलब जो baby है इस egg के अंदर, उसे गर्म conditions, थोड़ा सा warm condition चाहिए होता है अपने development के लिए, ठीक है? So parent animals either keep eggs in a warm place or they sit on eggs to keep them warm. Now there is a condition कि जो baby है उस egg के अंदर, जो young one है, जो small kid है उस animal का उस egg के अंदर, it needs little bit warm atmosphere, warm condition. उसको गर्मी चाहिए होती है so that it could develop, it could grow inside that egg fully. तो इसके लिए वो parent animals क्या करते हैं? या तो वो उस अपने egg को किसी warm place पे रख देते हैं, वहीं ऐसी जगह अंडे देते हैं जहाँ पे warmth हो, जहाँ का जो environment है, जो soil है, या जहाँ पर भी वो अंडे दे रहे हो, वो जगह थोड़ी सी warmth हो, warm environment, warm atmosphere हो, या warm landscape हो वहाँ पे. या फिर क्या करते हैं, जो parent animals है वो अपने अंडे के ऊपर बैठ जाते हैं, so that वो अपने body की heat, अपने body की गर्मी, warmth अपने अंडों को दे सके. And that warmth will be utilized by the young ones which is developing inside that egg. Okay, so yahi cheez yahan pe likhi hui hai. So parent animals either keep eggs in a warm place, ya to wo apne ande ko kisi garam jagah pe rakh dete hain, warm place pe rakh dete hain, or they sit on eggs to keep them warm, ya to wo apne ande ke upar bahut hi aaram se baithte hain taki un ando ko warmth mil sake, apne parents ki body ki heat mil sake. When the egg matures, the baby hatches out. और जब वो अंडा matured हो जाता है, बड़ा हो जाता है, fully growth हो जाती है उसकी. Matured means grown हो जाना, fully develop हो जाना, complete तरीके से जिस egg के अंदर baby की development हो जाना. That is known as matured. ठीक है? So when the egg matures, the baby hatches out. फिर वो अंडा break हो जाता है और उसके अंदर से वो fully grown, फुली ग्रोथ जो बेबी है, फुली डेवलप जो बेबी है या यंग वन है, वो बाहर निकल आता है. सो दैट प्रोसेस इज नोन एज हैचिंग आउट ऑफ द एग. दैट मीन्स ब्रेकिंग डाउन ऑफ द एग शेल एंड कमिंग आउट ऑफ द फुली ग्रोन यंग वन फ्रॉम इनसाइड द एग. ओके, सो दैट इज, इट इज रिटन व्हेन द एग मैच्योर्स. जब एग मैच्योर्ड हो जाती है, फुली डेवलप्ड हो जाती है, ग्रोन अप हो जाती है, तो उसके अंदर जो बेबी है वो बाहर निकल आता है, इट हैचेस आउट. नाउ द नेक्स्ट सब टॉपिक इज अबाउट बर्ड्स. ऑल बर्ड्स रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स. ऑल बर्ड्स मतलब जितने भी पंछी आप देखते हो अपने आसपास, वेदर इट इज अ पैरट, क्रो, कुकू, पिजन, पिकॉक, वट एवर, ऑल द बर्ड्स रिप्रोड्यूस बाय लेइंग एग्स. जितने भी बर्ड्स हैं वो रिप्रोड्यूस करते हैं अंडे देते हुए. Many birds build nests to lay eggs. और बहुत सारी चिड़ियाँ ऐसी होती हैं जो घोंसले बनाती हैं. Nest means घोंसले, जिसमें वो अंडे दे सके. They sit on the eggs to keep them warm. और ये birds जो होते हैं अपने अंडों के ऊपर बैठती हैं, जो parent birds होती हैं, ताकि वो उन अंडों को, उन eggs को warmth, अपनी body की warmth, body की heat provide कर सके, which will help the egg, which will help the young one inside the egg to develop, to mature, to fully grow. The habit of animals sitting on their eggs in order to keep them warm is called incubation. INCUBATION, incubation. This is a very important term, kids. जो एनिमल्स की ये जो हैबिट होती है, जो आदत होती है अपने अंडों के ऊपर बैठने की, इन ऑर्डर टू, क्यों बैठते हैं, किस लिए बैठते हैं, इसलिए बैठते हैं सो दैट कीप देम वार्म. देम किसके लिए यूज हुआ है? अंडों के लिए, ताकि वो अपने एग्स को वार्म्थ दे सके, हीट प्रोवाइड कर सके, गर्म रख सके. इस प्रोसेस को, इस हैबिट को कहा जाता है इनक्यूबेशन. ओके, सो इट इज द हैबिट ऑफ एनिमल्स सिटिंग ऑन देयर एग्स in order to keep them warm, उनको गर्म रखने के लिए. in order to का मतलब है रखने के लिए.
and that process, that phenomena, that habit, that is that term, it is known by the name incubation, and it is very important. Now, internal structure of an egg, internal means inside, कि किसी एग के अंदर का जो स्ट्रक्चर वो कैसा होता है. आई होप किड्स यू मस्ट हैव सीन एग इन योर लाइफ. आपने भी आपके घरों में भी इफ यू पीपल आर नॉन वेजिटेरियन और इफ यू पीपल कंज्यूम और ईट एग देन यू मस्ट हैव सीन एग्स फ्रॉम आउटसाइड ऑल्सो एंड फ्रॉम इनसाइड ऑल्सो. फ्रॉम आउटसाइड द एग अपियर्स ओवल इन शेप एंड इट इज ऑफ वाइट कलर. ओके एंड द वाइट आउटर पार्ट और आउटर स्ट्रक्चर ऑफ दैट एग इज नोन एज शेल. SHELL एग शेल. ओके सो नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ एन एग. मतलब इंटरनल मीन्स इनसाइड, कि उस एग के इंटरनल स्ट्रक्चर कैसा होता है, अंदर में क्या होता है. सो एन एग हैज अ थिन हार्ड आउटर शेल कॉल्ड एग शेल. तो एग के जो आउटर पार्ट में, बाहरी हिस्से में जो आपको एक पतली सी लेकिन वो सॉलिड होती है, थोड़ी सी हार्ड होती है, वो थिन तो होती है लेकिन हार्ड भी होती है, थोड़ी सी सख्त होती है. अगर आप उसको जोर से फ्लोर पे या जमीन पे पटकोगे देन इट कुड ब्रेक, लेकिन अपने आप नहीं टूटती वो. ओके सो एग के पास एक थिन पतली सी लेकिन सख्त आउटर शेल, बाहरी शेल होती है जिसे हम कहते हैं एग शेल. ओके इट इज द आउटर लेयर ऑल्सो यू कैन कॉल इट. Okay, outer layer of the egg. Now, egg shell protects the baby inside it. और इस egg shell का क्या function है? तो इस egg के अंदर जो baby, जो young one present है, जो develop हो रहा है, उसको protect करना, उसको बचाना. ठीक है? It gives protection to the baby inside it. मतलब इस egg के अंदर जो baby पल रहा है, जो develop हो रहा है, जो grow हो रहा है, उसको protection provide करती है ये egg shell. Okay? A white jelly-like substance called albumen is present inside the egg. अब एक white color का jelly-like substance, आपने भी jam और jelly तो खाई होगी, ठीक है? तो आपने देखा है jelly का texture कैसा होता है, वो थोड़ा सा semi-solid होता है, completely liquid nature का नहीं होता, थोड़ा सा semi-solid होता है, okay? तो उसे हम कहते हैं jelly-like substance, और वो white color का jelly-like substance present होता है egg shell के अंदर. ओके और उसका क्या नाम है, उसे हम कहते हैं एल्ब्यूमेन. ALBU ALBUMEN एल्ब्यूमेन इज प्रेजेंट इनसाइड द एग. अब इस एग के अंदर इंटरनल, बाहर में तो एग शेल हो गया, दैट इज द वाइट कलर एग शेल हो गया, दैट इज थिन एंड लिटिल बिट हार्ड ऑल्सो एंड इट गिव्स प्रोटेक्शन टू द यंग वन इनसाइड द एग. बट इनसाइड द एग देयर इज अ वाइट जेली लाइक सब्सटेंस एंड दैट सब्सटेंस इज नोन एज albumin which is present inside the egg. अब एक तो ये white jelly like substance हो गया जो egg के अंदर present होता है, जिसे हम albumin कहते हैं. And albumin is rich in proteins. और albumin किस चीज में ज्यादा रिच होता है, तो ये बहुत ही ज्यादा रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन न्यूट्रिएंट है. इस albumin में प्रोटीन बहुत ज्यादा रिच अमाउंट में प्रेजेंट होता है, प्रोटीन न्यूट्रिएंट. एंड प्रोटीन इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर ग्रोथ ऑफ द बॉडी सेल्स. हमने पढ़ा है कि जो प्रोटीन है इट इज ऑल्सो नोन एज बॉडी बिल्डिंग न्यूट्रिएंट. हमारे बॉडी के जो ग्रोथ होती है, जो सेल्स और टिश्यूज बनते हैं, कभी हमारी बॉडी में कट लग जाती है, चोट लग जाती है, फिर वो ठीक होती है, तो इन सब में कौन सा न्यूट्रिएंट हेल्प करता है हमारी बॉडी को, प्रोटीन. ओके एंड दिस एल्ब्यूमेन वाइट जेली लाइक सब्सटेंस विच इज प्रेजेंट इन साइड द एग, इट इज वेरी मच रिच इन प्रोटीन. एंड वी नो इन साइड द एग देयर इज अ बेबी, देयर इज अ यंग वन विच इज डेवलपिंग, विच इज ग्रोइंग. तो उसकी बॉडी को डेवलप करने के लिए भी प्रोटीन न्यूट्रिएंट चाहिए, तो दैट न्यूट्रिएंट, दैट प्रोटीन इज बीइंग प्रोवाइडेड बाय दिस एल्ब्यूमेन. ओके एल्ब्यूमेन सब्सटेंस विच इज प्रेजेंट इन साइड द एग. नाउ विद इन द एल्ब्यूमेन इज अ येलो पार्ट कॉल्ड द योल्क. अब इस एल्ब्यूमेन के अंदर आपने देखा होगा एग में एक येलो कलर्ड सब्सटेंस, और ये थोड़ा सा थिक सब्सटेंस प्रेजेंट होता है, और इसे हम कहते हैं योल्क, YOLK, एग योल्क भी कहते हैं इसे कभी कभी, ठीक है, एग योल्क. एंड इट इज द येलो कलर्ड सब्सटेंस, येलो पार्ट. ओके तो एल्ब्यूमेन के अंदर ये योल्क प्रेजेंट होता है विच इज द येलो पार्ट ऑफ द एग. द योल्क इज रिच इन फैट्स, विटामिंस एंड मिनरल्स. अब योल्क में कौन कौन से न्यूट्रिएंट रिचली प्रेजेंट है, तो द न्यूट्रिएंट्स विच इज रिचली प्रेजेंट इन द योल्क पोर्शन ऑफ द एग इज फैट्स,
vitamins and minerals. And we know the function of each of these nutrients. Fat is an energy giving nutrient. Vitamins and minerals, they are protective nutrients. They protect our body against the infection, against diseases. They help to build immunity of our body. So the developing baby, the developing young one inside the egg also need all these nutrients, okay, to fully grow, to develop into a healthy young one, healthy baby, okay. So all these albumin, it is richly providing protein nutrient to the young one, which is developing inside the egg, as well as the yolk, it is rich in nutrients like fats, vitamins and minerals, okay. And the yolk contains food for the embryo. और ये जो yolk है, it also contains food for the embryo. Embryo मतलब the tiny young one, जो छोटा सा baby इस egg के अंदर develop कर रहा होता है, उसे ही हम embryo भी कहते हैं. ठीक है, तो उस developing embryo को, उस fully growing embryo को, जो development stages में है, जो बढ़ रहा है, जो पल रहा है इस egg के अंदर, उसको खाना, फूड, न्यूट्रिएंट, एनर्जी कौन प्रोवाइड कर रहा है? तो योल्क प्रोवाइड कर रहा है. ओके, सो द योल्क कंटेन्स फूड फॉर द एम्ब्रियो. ओके, सो जो द यंग वन, द बेबी, द लिटिल यंग वन विच इज डेवलपिंग इनसाइड द एग, इट इज एब्जॉर्बिंग, इट इज गेटिंग इट्स फूड फ्रॉम द योल्क पोर्शन ऑफ द एग. सो दिस इज द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ एन एग एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट दिस डायग्राम. The outer portion is known as egg shell, which is of thin and little bit hard nature, and it protects the young one inside the egg. Okay, then there is the yellow portion within the albumen. This yellow portion is known as yolk, and this white jelly-like substance which is present inside the egg, that is known as albumen, which is rich in protein nutrients. Okay, now during incubation, the embryo inside the egg goes through different stages of development. During incubation, हमने पढ़ा है, what is incubation? It is the habit of animals sitting on their eggs to keep them warm. मतलब तो जब incubation process होता है, जब ये जो mother parent है या mother bird है, जो parents है, जब वो अपने अंडों के ऊपर बैठती हैं, तो क्या होता है, अंडों के अंदर जो embryo है, मैंने आपको अभी बताया, embryo means the little young ones, जो छोटे बच्चे develop हो रहे हैं उस अंडे के अंदर, उस egg के अंदर, little young ones, उसे ही हम एम्ब्रियो भी कहते हैं. तो द एम्ब्रियो इनसाइड द एग गोज थ्रू डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट. वो उस टाइम पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट से गुजर रहा होता है. उसके जो ग्रोथ की, जो डेवलपमेंट की, जो विकास की डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस हैं, डिफरेंट डिफरेंट फेजेस हैं, उससे वो गुजर रहा होता है. आफ्टर सम डेज द एग ब्रेक्स एंड अ चिक कम्स आउट. ओके, कुछ दिनों के बाद जब वो यंग वन, जब वो एम्ब्रियो फुली डेवलप, फुली ग्रो हो जाता है उस एग के अंदर, तो वो एग ब्रेक हो जाती है और उसमें से चिक, ये जो एम्ब्रियो है, यही फुली ग्रो होके चिक बन जाता है और वो चिक बाहर निकल आती है जब वो फुली कंप्लीटली डेवलप हो जाती है अंडों के अंदर. और ये सारे प्रोसेस इनक्यूबेशन प्रोसेस के दौरान होते हैं, ड्यूरिंग द इनक्यूबेशन. द चिक इज नॉट एबल टू फ्लाई. अब जब चिक पहली बार बाहर आता है, तो उसके जो फेदर्स होते हैं, जो विंग्स होते हैं, वो काफी वीक होते हैं. ठीक है, उनको बड़े होने में, स्ट्रांग होने में, बढ़ने में थोड़ा टाइम लगता है. तो वेन द चिक इज एट इट्स बर्थ टाइम, देन इट इज वेरी वीक एंड इट इज नॉट एबल टू फ्लाई. ये उड़ने के लायक उस समय नहीं होता है, इसमें उड़ने की कैपेसिटी, क्षमता नहीं होती है. देन पेरेंट बर्ड्स टेक केयर ऑफ इट. तो जो इनके पेरेंट बर्ड्स हैं, वो इनका ध्यान रखते हैं, ख्याल रखते हैं, टेक केयर करते हैं इनकी. दिस प्रोसेस इज कॉल्ड हैचिंग. और इस प्रोसेस को ही कहा जाता है हैचिंग ऑफ द एग. जो पेरेंट्स अपने बच्चों का ध्यान रखते हैं और एग को ब्रेक करके जो ये चिक्स बाहर आते हैं, और उस टाइम तक जब ये अंडों से बाहर आते हैं, दे आर नॉट एबल टू फ्लाई, वो उड़ नहीं सकते हैं. ठीक है, वो काफ़ी वीक होते हैं, तब उनका ध्यान रखा जाता है. जो उनके पेरेंट बर्ड है, वो उनका केयर, उनकी केयर करते हैं, टेक केयर करते हैं, और इन सारे प्रोसेस को ही हैचिंग कहा जाता है. HATCHING, दिस प्रोसेस इज कॉल्ड हैचिंग. इट ग्रोज इनटू एन एडल्ट. उसके बाद धीरे धीरे जब उनका ख्याल रखा जाता है, उन्हें फूड प्रोवाइड किया जाता है, तो एज द टाइम पासिस बाई, आफ्टर सम फ्यू मंथ्स, आफ्टर फ्यू 15-20 डेज, आफ्टर वन और टू मंथ्स, जो ये चिक्स हैं, वो कुछ समय में एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, फुली डेवलप्ड
एडल्ट में ग्रो कर जाते हैं। आपने भी देखा होगा ह्यूमन ह्यूमन बेबीज जब वो बर्थ के टाइम पे कितने छोटे बेबीज होते हैं, फिर वो धीरे धीरे ग्रो करते हैं, पहले क्रॉल करते हैं, फिर धीरे धीरे स्टैंड होना सीख खड़े होना सीखते हैं, फिर धीरे धीरे चलने लगते हैं, एंड वन डे आफ्टर फ्यू ईयर्स आफ्टर सम टाइम द चिल्ड्रेन द चाइल्ड ह्यूमन बेबी इट डेवलप्स इनटू एन एडल्ट, वो बड़े हो जाते हैं। ठीक है, एडल्ट पर्सन में कन्वर्ट, एडल्ट का मतलब होता है कोई भी एल्डर पर्सन, बड़े लोग, फुल्ली डेवलप्ड, फुल्ली ग्रोन लोग, ओके, फुल्ली ग्रोन पर्सन। सो सिमिलरली दैट थिंग हैपेंस विद द बर्ड्स बेबीज ऑल्सो और अदर एनिमल्स बेबीज यंग वंस ऑल्सो, कि बर्थ के टाइम पे वो काफी लिटिल यंग वंस होते हैं, स्मॉल बेबीज होते हैं, बट एज द टाइम पासिस बाई दे डेवलप्स इनटू एडल्ट, वो भी बड़े हो जाते हैं, बड़े पंछियों की तरह, बिग बर्ड्स की तरह, एडल्ट बर्ड्स की तरह बन जाते हैं। द स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट फ्रॉम एन एम्ब्रियो टू अ मैच्योर एडल्ट इज कॉल्ड द लाइफ साइकिल ऑफ एन एनिमल। तो ये जो ग्रोथ है, ये जो बढ़ना है, और ये जो स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट है, मतलब ये जो डिफरेंट डिफरेंट पड़ाव आ रहे हैं जिंदगी में, विकास के जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस हैं, स्टेप्स हैं, ओके, जबकि एक एम्ब्रियो से, एक छोटे से यंग वन से, एक मैच्योर्ड एडल्ट, मतलब एक फुली ग्रोन अप एडल्ट पर्सन में, एडल्ट एनिमल में बढ़ जाना, कन्वर्ट हो जाना, टर्न हो जाना, ठीक है, ग्रो हो जाना, उसी को हम कहते हैं लाइफ साइकिल ऑफ एन एनिमल, एक एक जानवर का जीवन चक्र, या किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म का लाइफ साइकिल, जीवन चक्र। एज यू कैन सी इन दिस पिक्चर ऑल्सो, इन द गिवन पिक्चर, इट इज लाइफ साइकिल ऑफ अ हैन, कि एक हैन, एक जो मुर्गी है, हैन है, उसकी लाइफ साइकिल में क्या क्या होता है। तो पहले एक एडल्ट हैन है, एक फुली डेवलप्ड, एडल्ट मीन्स बिल्कुल बड़ी, जो फुली डेवलप्ड है, जो एग प्रोड्यूस कर सकती है, जिसके अंदर एबिलिटी है, जो एडल्ट होते हैं उनके अंदर ही कैपेसिटी या एबिलिटी होती है टू प्रोड्यूस देयर यंग वंस, वो अपने बच्चे प्रोड्यूस कर सके। तो एडल्ट हैन क्या करती है, इट लेज एग्स, वो अंडे देती है, फिर कीप्स एग्स वार्म बाय सिटिंग ऑन देम, और इसी प्रोसेस को हम कहते हैं इनक्यूबेशन। फिर वो अपने अंडों को गर्म रखती है, वार्म देती है उनके ऊपर बैठकर, और इस प्रोसेस को कहा जाता है इनक्यूबेशन। एंड अभी हमने पढ़ा कि ड्यूरिंग द इनक्यूबेशन, इस इनक्यूबेशन प्रोसेस के थ्रू जो एम्ब्रियो है, जो इस एग के अंदर छोटा सा लिटिल यंग वन है, ठीक है, लिटिल बर्ड है, बेबी बर्ड है, एम्ब्रियो है, वो डेवलप करता है, उस वो थ्रू डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट वो गोस थ्रू होता है, वो अपने डिफरेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट को, फुली ग्रोथ को अचीव करता है। और उसमें उसे कौन हेल्प करता है, तो जो ये योल्क और एल्ब्यूमेन पोर्शन है इनसाइड द एग, दैट हेल्प्स, ओके। एंड देन चिक हैचेस आउट ऑफ द एग, और जब ये एम्ब्रियो, जब ये लिटिल यंग वन फुली डेवलप हो जाता है, फुली ग्रो हो जाता है इस एग के अंदर, तब एग का जो शेल है वो ब्रेक हो जाता है, हैच हो जाता है, और ये जो चिक है एग से बाहर निकल आता है। नाउ चिक ग्रोज अप, धीरे धीरे एज द टाइम पासिस ये जो चिक है ये फिर ग्रो करने लगता है, इसकी हाइट, वेट, बॉडी स्ट्रक्चर सब में डेवलपमेंट और ग्रोथ आती है। एंड देन अगेन दिस चिक आफ्टर फ्यू ईयर्स आफ्टर फ्यू सम टाइम इट डेवलप्स और इट ग्रोज इनटू एन एडल्ट हैन, और फिर से ये एक एडल्ट, एक फुली डेवलप्ड, फुली मैच्योर्ड, ग्रोन अप हैन बन जाती है। सो दिस इज द लाइफ साइकिल, इट कीप्स ऑन गोइंग, ओके, इट इज अ कॉन्टिन्यूस लाइफ साइकिल, और ऐसा जीवन चक्र इसी तरीके से चलता रहता है, एंड विच मेंटेन्स द कॉन्टिन्यूटी ऑफ लाइफ ऑन दिस प्लैनेट अर्थ ऑफ ऑल द लिविंग ऑर्गेनिजम्स, ओके। सो फॉर दिस पार्ट ऑफ दिस चैप्टर वीडियो किड्स, दिस मच ओनली, गो थ्रू दिस चैप्टर, रीड एज मच आई हैव एक्सप्लेन्ड यू इन दिस चैप्टर, सो दीज टू पेजेस 66 एंड 67, एज मच आई हैव एक्सप्लेन्ड यू, यू शुड ऑल्सो रीड दिस एटलीस्ट 2 to 3 टाइम्स, ओके, फॉर प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग एंड बेटर कॉन्सेप्ट क्लैरिटी, एंड ऑल्सो यू शुड कम्प्लीट योर प्रीवियस चैप्टर वर्क, ओके, बोथ बुक वर्क एंड नोटबुक वर्क, एंड कीप ऑन लर्निंग द थिंग्स ऑल्सो, क्वेश्चन आंसर्स, की वर्ड्स, बुक एक्सरसाइजेस, डू द लर्निंग पार्ट बाई रिटन प्रैक्टिस इन द रफ नोटबुक, ओके। सो दैट्स ऑल फॉर टूडेज क्लास, थैंक यू फॉर द क्लास।